जी। हेलो। हाँ, सर नमस्कार। नमस्कार सर, बताइए। सर उज्जैन से बोल रहा था, महाकाल होम फूड से। जी, आपने ऑर्डर करा था सर, ऑर्डर पहुंच गया था टाइम पे? सब टाइम पे पहुँच गया, खाना बहुत टेस्टी था, मैं फ़ोन करके भी बता चुका हूँ। जी, जी, ओके सर, थैंक यू सर। ठीक है। जी, जी, अभी ओके। तुरंत रिव्यू देके उनको मैं भेज देता हूँ, जो खाना जी, जी, लेके आए थे, जो भाई। जी, जी। ठीक। खाने की क्वालिटी ठीक थी सर? बहुत क्वालिटी ठीक थी, क्वांटिटी भी सबसे बढ़िया थी। जी, जी, ओके, ओके। थैंक जी। यू सर, मोस्ट वेलकम। जी।